हेलो भाई, तो आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं बढ़िया नहीं होंगे। तो आप सभी लोग देख सकते हैं हम अभी कुछ गए थे लेने जो कंप्यूटर से रिलेटेड यानी कि है पीसी हमारी कंप्यूटर से रिलेटेड है। तो देख सकते हैं अभी अनबॉक्सिंग उसकी होने जा रही है, तो अनबॉक्सिंग बिल्कुल देखिए क्योंकि तो अनबॉक्सिंग जा रही है होने, तो विपिन भाई दिखाने जा रहे हैं। तो गाइस देखिए सरकार नहीं पाबंदी होई है साडे वांगू जान ते हथ केड़ा पाऊ बिलो मेरी जान नू तू बस एक बारी आके खड़ जा तनानी आज आप सभी लोग देख सकते हैं अभी जो कीबोर्ड है अनबॉक्सिंग हुई है और इसे OTG मतलब यानी कंप्यूटर से कनेक्ट किया जा रहा है। तो अभी आप सभी लोग देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गई एंड और इस पे कुछ कोडिंग होगी। कोडिंग में तो करता ही रहता है दिन भर, 24 घंटे में 25 घंटा कोडिंग करता है। तो इसका कोडिंग में आधा ज़िंदगी बीत गया और ये एक सोया है जो भाई पढ़ाई में आधी ज़िंदगी बीत गई, आधी ज़िंदगी दोनों की बीत गई है। अब शादी दोनों लोग नहीं करेंगे, दोनों कहते हैं हम लोग IIT बाबा हैं, IITN बाबा।